ये कराची का ज़िला कुरंगी का इलाका मनीर कॉलोनी है और मैं बस मनीर हाल के बहुत करीब बस स्टॉप के करीब खड़ा हूँ। यहाँ पर तेज़ हवाओं के साथ बारिश हो रही है। महकमा मौसमियात के मुताबिक पहले से कराची वालों को आगाह कर दिया गया था कि मानसून की बारिशें मुतवक्का हैं और आज शाम से तेज़ हवाओं के साथ बारिश हो रही है। इससे कबल 1 घंटे पहले बहरिया टाउन और DHA सुपर हाईवे में तेज़ बारिशें होना शुरू हो गई थी और अब ये मनीर का कराची का इलाका मनीर हाल है। सौदाबाद के करीब हूँ मैं और यहाँ तेज़ बारिशें तेज़ हवाओं के साथ जारी हैं। एक तरह से बिल्कुल आंधी आ रही हुई है, हवाओं के साथ ये तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है।